तो जो वेदर चल रहा है ना सर्दियों का और ठंडी हवाएँ जो चल रही है ना, ये ओपीडी के अंदर सबसे ज़्यादा जो केसेज़ आ रहे हैं ना बच्चों के, वो ये है फीवर, स्नीज़िंग, कफ, नेज़ल डिस्चार्ज, वाटरी आइज़ यही है, ठीक है? यानी चाइल्ड विद फ्लू और कोल्ड, ठीक है? इसके ऊपर एक प्रिस्क्रिप्शन भी मैंने लिखी हुई है, सस्ती भी, महँगी भी, ये भी मवाज़ना करेंगे और देखेंगे इसका वायरल और बैक्टीरियल का ना क्या मैनेजमेंट होनी चाहिए, ठीक है? हमारे यहाँ एंटीबायोटिक की सबसे बड़ी वजह ये है कि 2 मेन वजह मुझे लगती है ये है कि वायरल के अंदर हम एंटीबैक्टीरियल दे रहे होते हैं और दूसरा ये है कि बैक्टीरियल जो दे रहे होते हैं किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन में वो पूरी प्रॉपर डोज़ नहीं दे रहे होते, पूरा कोर्स मुकम्मल नहीं कर रहे होते, ठीक है? इसके ऊपर किसी और वीडियो में हम बात करेंगे, ठीक है? जब ओपीडी के अंदर बच्चा आता है, तो उसको हल्का बुखार होता है 199 ठीक है, फ़ारेनहाइट का। उसके बाद स्नीज़िंग, कफ़, ड्राई कफ़ होगी, नेज़ल डिस्चार्ज भी होगा, वाटरी आइज़ भी होंगी। तो पेन उसके फ़ीवर, पेन बॉडी के पेन के लिए पैनाडॉल देंगे, ठीक है? उसके बाद हम उसको ड्राई कफ़ के लिए हेलेक्सिया सबसे ज़्यादा दिया जाने वाला जो सिरप है वो ये है, ये ₹180 का आता है, टी डे सॉफ्टन। जो टी डे है ना लीवोसिट्राज़िन है, इसके अंदर थोड़ी माइल्ड सी सेडेशन होती है, जो सॉफ्टन है ना ये लोराटाडीन है, ठीक है? इसके अंदर नॉन सेडेटिव्स है ये, नॉन यानी इसके अंदर सेडेशन नहीं है। तो अगर बच्चा रात को सोता नहीं है तो हम ये देंगे, ठीक है? इसकी जगह सिट्राज़िन भी दे सकते हैं रात को, अगर सॉफ्टन दे रहे हैं तो 1 चम्मच सुबह-शाम, 5 साल से ज़्यादा है तो सुबह-शाम, 5 साल से कम है तो सिर्फ़ रात को, ठीक है? अच्छा, उसके बाद हम इसके ऊपर बाद में बात करेंगे। इधर पैनाडॉल, इधर टाइलोल आ गया, ये ₹60 का आता है, रेस्काडोल और दूसरे सिरप, ठीक है? और हेलेक्सिया की जगह आता है आईवीवाई लीफ है दरअसल ये उनका एक्सट्रैक्ट होता है, ठीक है? ये प्लांट है। ये बहुत ज़्यादा कफ के अंदर ना बहुत ज़्यादा रिलीफ़ देते हैं। ये आता है ₹100 का, ठीक है? ये डेविसेट जो दरअसल डेविसेट है ना, ये लीवोसिट्राज़िन है, ठीक है? ये लॉर्टिक जो है ना, लोराटाडीन है। डोज़ वही है हमारी। ये मिलते हैं ₹60 के। ये या ये। अच्छा, उसके बाद अगर बच्चे का जो बुखार है 3 से 5 दिन के ऊपर चला जाता है, बच्चा लेथार्जिक हो जाता है, ठीक है? यानी उसकी टॉक्सिक अपीयरेंस हो जाती है, उसकी अपीयरेंस अगर टॉक्सिक हो जाए, ठीक है? लेथार्जिक हो जाए, अच्छा फीडिंग वगैरह ना अगर खाना-पीना वो छोड़ दे, ठीक है? तो हम उसकी फिर बैक्टीरियल यानी सुपर एडर इन्फेक्शन के तौर पर गले में दर्द हो, टॉन्सिलाइटिस देखते हैं, उसका मुआयना करते हैं, ठीक है? फिर हम एंटीबायोटिक स्टार्ट कराते हैं। फ़ौरन एंटीबायोटिक नहीं देनी होती, जब बच्चा आता है हम उनको एग्ज़ाम करते हैं, उसको वायरल ट्रीट करते हैं। जब बुखार तेज़ हो या स्पाइक मारने लग जाए तो फिर हम एंटीबायोटिक देते हैं, ठीक है? ऑगमेंटन ये जो है ये तकरीबन आती है ₹560 की और ये मॉक्सिफ़िल है, ठीक है? अल्टरनेटिव ब्रांड है 250 एमजी का है, ठीक है? ये 312 ये आती है ₹100 की, ठीक है? ऐसे हम अगर कंपेयर करें तो ये बिल बनता है ₹1120 का और ये बनता है बिल ₹320 का। इसका डिफ़रेंस देखें परसेंटेज। अब गरीब बंदा जो है जिसकी दिहाड़ी जो है ₹600 ₹700 कमा रहा है वो ₹1100 की ट्रीटमेंट लेगा, उसके तकरीबन 3 दिन लगाने पड़ेंगे मज़दूरी के ऊपर, ठीक है? और अगर हम उसको ये ट्रीटमेंट देते हैं तो उसका आधा दिन मज़दूरी का उसका बच्चा ट्रीट हो जाएगा, ठीक है? वो सेट हो जाएगा उसका बच्चा, ठीक है? वो इस जैसे मौसम जैसे है ना आगे निमोनिया हो जाता है वो उससे बच जाएगा, कॉम्प्लिकेशन से बच जाएगा। तो डॉक्टर्स हमेशा कॉस्ट इफेक्टिव होना चाहिए। डॉक्टर्स को ब्रांडिंग नहीं करनी होती या किसी ख़ास कंपनी को उनकी सबसे मेन वजह मैंने बताई हुई है आजकल जो है ना, वो ये है कि जो ये नाम ही नहीं याद है ना, पहली मर्तबा सुने होते हैं ना रास्कोडाल, ये टाइलोल, डाउन वैली का, हालाँकि ये तकरीबन 10 से 12 एक्सपोर्ट कर रही है मुल्कों को ये कंपनी, ठीक है? विस्कार ये नाम ही नहीं सुने होते। इसलिए 10 से 15 ऐसी मेडिसिन की लिस्ट बना लें आप, जो सबसे ज़्यादा ओपीडी में दी जाती है, उसकी कॉस्ट इफेक्टिव ऑप्शन रखें। जो गरीब बंदा है उसको ये लिखें, जो लैंडलॉर्ड और अमीर आदमी है ना उसको बेशक आप ये लिख सकते हैं। ठीक है? जिस जगह मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ वहाँ पे ये गुंजाइश नहीं है इन लिखने की, इसलिए मैं इस चीज़ पर रिसर्च भी कर रहा हूँ और ये चीज़ें बना भी रहा हूँ। ठीक है? थैंक यू सो मच।